अगर आपके पास एसर इंस्पायर 7 लैपटॉप है, जो चीज़ सबसे ज़्यादा आपको दोस्तों परेशान करेगी वो है इसका स्पीकर क्वालिटी। हीटिंग तो है ही, वो तो बात की बात है, पर इसका जो स्पीकर क्वालिटी है वो सबसे ज़्यादा आपको परेशान करेगी अगर आपके पास एसर इंस्पायर 7 लैपटॉप है। सो इस वीडियो के अंदर बात करने वाला है किस तरह से एसर इंस्पायर 7 लैपटॉप के अंदर जो स्पीकर की क्वालिटी है उससे आप दोस्तों बढ़ा सकते हो, उससे दोस्तों इंक्रीज कर सकते हो। हाउ टू इंक्रीज एसर इंस्पायर 7 लैपटॉप स्पीकर वॉल्यूम। सो वीडियो को शुरुआत करते हैं दोस्तों, और इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाला आइकन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर देना। सो सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों, यहाँ पर जो स्पीकर है दोस्तों डाउन साइड है, मतलब स्पीकर जो है दोस्तों लैपटॉप के नीचे के दिक में है, इसलिए स्पीकर इतने अच्छे से काम नहीं कर पाता। अगर साइड में होता और ऊपर होता तो और भी अच्छे से होता। एनीवे, अगर आपको दोस्तों कुछ सेटिंग्स को अप्लाई करना होगा और कुछ चीज़ को अप्लाई कर देना होगा, सो आप वीडियो को देखिए। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वेबसाइट का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा दोस्तों। ये एसर का ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट में आपको आना होगा। उसके बाद ये दोस्तों एसर का जो मॉडल नंबर है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, एस्पायर A715-75G। सो एसर एस्पायर 7 का मॉडल नंबर ए रहा दोस्तों, ठीक है। सो इस मॉडल नंबर आपको सिंपली इस पेज का ही मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, उस पेज में आना होगा। उसके बाद आपको ड्राइवर में जाना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर 2 ड्राइवर मिलेगा। ऑडियो ड्राइवर जो कि रियल टेक की तरफ से आएगा, 34 MB का होगा। यहाँ पर आप डेट पढ़ पाओगे, डेट देख लेना, वर्जन भी देख लेना। यहाँ पर और एक ऑडियो ड्राइवर मिलेगा जो कि आपको इंटेल की तरफ से आएगा, जो कि आपको 312 MB के आसपास होगा। यहाँ पर मैं बता दूं, मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप दोनों ही डाउनलोड कीजिए, रियल टेक का भी डाउनलोड कीजिए और इंटेल का भी डाउनलोड कीजिए दोस्तों। यहाँ पर आप डेट पढ़ पाओगे, वर्जन पढ़ पाओगे। अगर आपको नया वर्जन मिलता है तो बहुत बढ़िया, अगर आपको सेम वर्जन मिलता है तो कोई बात नहीं, डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर सिंपली मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है दोस्तों। यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो रियल टेक का डाउनलोड है, रियल टेक का जो ड्राइवर है उसे इंस्टॉल करना अपने लैपटॉप के अंदर। सिंपली आपको WinR के साथ इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना होगा, सेम एज ए इंटेल। सो रियल टेक को ओपन करके यहाँ पर दोस्तों जो सेटअप है, यहाँ पर सेटअप में टैप करना होगा। उसके बाद सिंपली जो रियल टेक का ड्राइवर है उसे इंस्टॉल कर लेना होगा अपने लैपटॉप के अंदर, एसर इंस्पायर 7 लैपटॉप के अंदर। यहाँ पर देख पाओगे, और मैं यहाँ पर स्पीकर में टैप करूंगा तो यहाँ पर लिखा आ जाएगा स्पीकर्स रियल टेक ऑडियो। सिंपली यहाँ पर आपको राइट क्लिक करके ओपन साउंड सेटिंग्स में आना होगा। ओपन साउंड सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह से यूजर इंटरफेस मिल जाएगी। सिंपली आपको दोस्तों यहाँ पर जाना होगा साउंड कंट्रोल पैनल। हमने यहाँ पर दोस्तों रियल टेक का जो ड्राइवर है उसे ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है। अगर आपके डिवाइस के ऊपर रियल टेक का ड्राइवर है तो इंटेल को डालो, और इंटेल का है तो रियल टेक का डालो, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा रियल टेक का ही बढ़िया रहेगा। सो रियल टेक का ड्राइवर को इंस्टॉल कीजिए अपने एसर इंस्पायर 7 लैपटॉप के अंदर। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको शो कर देगा स्पीकर्स के अंदर, चूज योर डिफॉल्ट आउटपुट डिवाइस। यहाँ पर स्पीकर मिल जाएगा। एनीवे, यहाँ पर आप साउंड कंट्रोल पैनल में टैप कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से आ जाएगा। प्लेबैक के अंदर स्पीकर में टैप करके दोस्तों यहाँ पर जाना होगा प्रॉपर्टीज के अंदर। उसके बाद कस्टम में जाइए, जो आउटपुट लिमिट है यहाँ पर ये जो बटन है डिफॉल्ट चेक रह सकता है, इससे आप अनचेक कीजिए। उसके बाद ओके बाद टैप कीजिए, उसके बाद ओके कीजिए। उसके बाद आपका जो लैपटॉप है उसे रीस्टार्ट कीजिए। उसके बाद भाई साहब आपका जो स्पीकर क्वालिटी है, मैं बेट लगाता हूँ दोस्तों, ये बढ़ जाएगा, ठीक है। कितना बढ़ेगा भाई साहब? बढ़ेगा जरूर, बट बहुत आपको ज्यादा आवाज मिलेगा ऐसा नहीं है। आप दोस्तों एक ही रूम के अंदर अगर हो तभी दोस्तों आपको सुनाई देगा, और आप दूसरे रूम के अंदर चले जाओ तो आपको नहीं सुनाई देगा। सिंपली ड्राइवर को डालिए, रियल टेक का ड्राइवर को इंस्टॉल कीजिए। एज वेल जो आउटपुट लिमिट है, वो जो चेक बटन है उससे दोस्तों अनटेक कर दीजिए। उसके बाद आपका जो ड्राइवर का प्रॉब्लम है, जो स्पीकर का प्रॉब्लम है, उसे फिक्स हो जाएगा। आशा करो वीडियो पसंद आया होगा, सब्सक्राइब कर देना, घंटे वाला आइकन को दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू वेरी मच।